अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों का। सब ठीक ठाक हैं। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको एसी के आउटडोर की जो वायरिंग होती है, यहाँ तो आपका जो आउटडोर है वो, यहाँ तो आपका एसी जो है ना वो कूलिंग नहीं कर रहा। यहाँ आपका जो एसी है वो जो है ना 2 मिनट चलता है। 3 मिनट के बाद ये टाइमिंग होती है इसकी आउटडोर ऑन होने की। कम से कम 3 मिनट 2 मिनट की होती है आउटडोर की ऑन होने की टाइमिंग। ठीक है, हमारा जो आउटडोर है वो ठीक 2 मिनट के बाद ऑन होता है और उसी टाइम जो है ना वो ऑफ हो जाता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये कौन सा मसला हो सकता है, कौन सी प्रॉब्लम इसमें आ रही है। ठीक है, इसके साथ ये बड़ा कैपेसिटर लगा है, ये कंप्रेसर का, और ये छोटा जो दूसरा है ब्लैक कलर का, वो है आपके फ़ैन का, जो आपका आउटडोर के अंदर पंखा चल रहा होता है, तो इसका कैपेसिटर है। ठीक है, ये इनका फ़ैन का जैक लगा हुआ है। ठीक है, तो इसमें आपको मैं एक और बात बताता जाऊँ कि अगर आपका एसी कूलिंग नहीं कर रहा, आपका आउटडोर भी ऑन हो रहा है लेकिन आपका जो एसी है वो कूलिंग नहीं कर रहा, तो आपने इसमें कौन सी चीज़ चेक करनी है। सबसे पहले आपने चेक करना है कि आपका जो फ़ैन है वो सीधा चल रहा है या उल्टा चल रहा है। ठीक है, अगर आपका फ़ैन सीधा चल रहा है तो ये मसला ओके है। ठीक है, और दूसरी चीज़ आपने क्या करनी है, अगर आपका फ़ैन उल्टा चल रहा है तो दोस्तों आपने इसकी जो कैपेसिटर है वो आपने इसका चेक करना है। अगर आपका जो इस तरह आपका सीलिंग फ़ैन चलता रहता है, उसका कैपेसिटर ख़राब हो जाए अक्सर, तो वो उल्टा चलना शुरू हो जाता है। इसी तरह आपका जो अपना आउटडोर का फ़ैन है, अगर उल्टा चल रहा है तो उसका कैपेसिटर आप चेंज करेंगे तो आपका जो कूलिंग वाला मसला है वो हल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसका जो मेन कनेक्शन होता है आउटडोर से इंडोर जो है ना इसका कनेक्शन है, ये आउटडोर से जो है ना इंडोर को ऑपरेट करता है। ठीक है, तो मैं इसका मेन जो पॉइंट है वो ओपन कर लेता हूँ ताकि मैं अगर इसकी जो इंडोर है आउटडोर है उसका जो कंप्रेसर है उसके मैं एम्पेयर चेक कर सकता हूँ। ठीक है, इसलिए जो है ना इसकी वायरिंग है मेन कनेक्शन, उसको मैं खोल लेता हूँ। ठीक है, ये मैंने ओपन कर लिया। और आप दोस्तों ने क्या करना है दोस्तों कि आपने जो आपकी अपने एम्पेयर चेक करने हैं या इसको कैपेसिटर से जो है ना चेक करना है, तो आपने लाजमी इसका जो मेन पावर कनेक्शन है, मेन ब्रेकर है, उसको ऑफ कर लेना है। ऑफ करने के बाद आपने अच्छे तरीके से इसको देखना है कि कहीं से आपकी तार तो नहीं चली। यहाँ कंप्रेसर के ऊपर ये एक पॉइंट होते हैं, 3 पॉइंट होते हैं कंप्रेसर के, वो आपने उतार के आपने जो है ना उसके टर्मिनल साफ़ करने हैं। अक्सर जो है ना इसमें कार्बन आ जाता है, इसकी भी वजह हो सकती है कि आपका कंप्रेसर ऑन होके बंद हो रहा है लेकिन आपका पंखा बिल्कुल चल रहा है, लेकिन आपका कंप्रेसर जो होता है ना वो झटका मार के दोबारा बंद हो जाता है। तो आपने इसके पॉइंट भी, ये सामने वाले रेड और वाइट और ब्लैक की जो पॉइंट होते हैं वायरें हैं, आपने इसको उतार के साफ़ करके फिर लगाना है। फिर अगर आपका ये मसला आ रहा है तो आपने जो कंट्रोल वायर लगी होती है सफ़ेद कलर की, वहाँ पे आपने एम्पेयर मीटर से चला के इसी को आपने एम्पेयर मीटर से चेक करने हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपके ये कंप्रेसर जो है ना एम्पेयर ज़्यादा ले रहा है या एम्पेयर कम ले रहा है, तो आप ये वाइट कलर की जो वायर है वहाँ पे आपने एम्पेयर मीटर लगा के चेक करना है। अगर आपके एम्पेयर आ रहे हैं या ज़्यादा आ रहे हैं या आपका कंप्रेसर गर्म हो रहा है, तो दोस्तों आपका जो कंप्रेसर है वो ख़राब हो चुका है। ठीक है, ये अगर कंप्रेसर आपका गर्म नहीं हो रहा, 1 मिनट या 2 मिनट चलता है तो आपका गर्म नहीं हो रहा कंप्रेसर, तो आपके इसके जो कंप्रेसर है उसको आपने डिस्कनेक्ट करना है, मुकम्मल उसकी वायरें निकाल लेनी है। और अगर आपने इसके कंप्रेसर को उतारना है तो आपने एक पिक्चर ले लेनी है और अपने मोबाइल में सेव कर लेनी है ताकि आपको आसानी से दोबारा लगाने के आसानी हो जाए। ठीक है, तो ये वायरें मैंने अच्छे तरीके से लगाई हैं, कंप्रेसर भी बिल्कुल ओके है। ठीक है, तो इसका मसला यही है कि आपका जो है ना कंप्रेसर ये ख़राब हो चुका है। ठीक है, ये था मसला आज का दोस्तों, कंप्रेसर को पावर ऑन ऑफ होने का।
तो ये आपका जो कंप्रेसर है ये ख़राब होने की बहुत सी निशानियां मैंने आपको बताई हैं। आपका कैपेसिटर भी ख़राब हो सकता है और आपके जो कैपेसिटर है वो भी ख़राब हो सकता है। इसकी भी वजह से आपका जो कंप्रेसर है वो ऑन ऑफ हो रहा है। ठीक है, आपने इसको बंद कर ऑन करके दोबारा इसके वाइट कलर के कंट्रोल वायर होती है वहाँ पे आपने इसको लगा के एम्पेयर मीटर चेक कर लेने हैं उसके एम्पेयर। ठीक है, तो इंशाल्लाह मैं आपको इसी तरह के और वीडियो दिलाता रहूँगा। तो आप दोस्तों ने मेरा आपके पास साथ देना है, शान बंद कर करना है ताकि मुझे जो है ना हौसला अफजाई हो सके। ये देखें, ये हमारा जो फ़ैन है बिल्कुल ओके चल रहा है। ठीक है, लेकिन कूलिंग नहीं खा रहा। गैस भी इसमें बिल्कुल ओके है, कोई मसला नहीं है, गैस भी ठीक ठाक है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।